everyone, welcome to online sessions of New English High School and Junior College. This is the third session of IT, chapter number 6, e-commerce and e-governance. In the last lecture, we have seen about trade cycle, different phases of trade cycle. जिसमें हमने सबसे पहले देखा था pre-sales phase of trade cycle, which includes search and negotiation. Then we have order and delivery, that is the execution phase. Then third phase was settlement phase, which includes invoice and payment. And the last phase was after sales phase, जिसमें हमने देखा था कि product की warranty और after sales service कैसे दी जाती. Then हमने देखा था different modes of payments, like जब हम e-commerce transactions करते हैं तो हम किस तरह से payments कर सकते हैं. First one was credit card, then mobile payments, bank transfers and e-wallets. Now next we have different forms of e-commerce, like e-commerce, that is buying and selling of goods and services electronically, हम किस किस तरह से कर सकते हैं, उसके क्या methods हैं, क्या forms हैं, जिसमें सबसे पहले आता है m-commerce, that is mobile commerce, and then we have social commerce. Mobile commerce and social commerce are the two different forms of e-commerce. Now you have to remember these two forms of e-commerce from exam point of view, because exam mein ऐसे क्वेश्चंस, नाउ एज यू नो कि आईटी का जो एग्जाम होता है वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होता है, सो यू हैव टू रिमेंबर ऑल द स्मॉल स्मॉल पॉइंट्स, जैसे टाइप्स ऑफ फेजेस ऑफ ट्रेड साइकिल हो गया, देन वी हैव मोड्स ऑफ पेमेंट्स, देन वी हैव फॉर्म्स ऑफ ई कॉमर्स. तो इसमें आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आने के ज्यादा चांसेस होते हैं, सो दिस क्वेश्चन यू कैन गेट इन योर डबल आंसर्स, लाइक व्हाट आर द डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ ई कॉमर्स, देयर यू विल बी गेटिंग द ऑप्शंस फ्रॉम दोज, यू हैव टू सिलेक्ट द करेक्ट आंसर. So the correct answers for forms of e-commerce are mobile commerce and social commerce. Now let us see what is mobile commerce. Now mobile commerce simply means hum mobile ke through commerce karenge, that is hum buying and selling of goods and services karenge, ya to hum purchase karenge ya to hum sell karenge, jo bhi transaction hum karenge it will be through a mobile phone. We don't need a laptop, we don't need a computer, iske liye hum logo ko koi bhi gadget ki अदर गैजेट्स की जरूरत नहीं है, सिंपली हैंड हेल्ड हमारे मोबाइल फोन्स के और इंटरनेट के हेल्प से हम लोग ऑनलाइन शॉपिंग, ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस, टिकट बुक करना, देन वी हैव बिल्स पेमेंट करना, सब कुछ ऑनलाइन ट्रेडिंग ऑक्शंस, देन स्टॉक मार्केट में डीलिंग करनी है, सब कुछ हम लोग मोबाइल के थ्रू कर सकते हैं. कैसे? सिंपल, हमारे पास डिफरेंट एप्स हैं जो मोबाइल्स में सपोर्ट होती हैं, जिनके थ्रू हम हमारी ट्रांजेक्शन्स को पूरा कर सकते हैं. M-commerce is buying and selling of goods and services through wireless handheld devices. Wireless handheld devices are nothing but your smartphones, your tablets. As a form of e-commerce, M-commerce enables users to access online shopping platforms without needing to use the desktop computer. Now, मैंने क्या कहा, हमारे handheld device, हमारे mobile phones, हमारे smartphones के through हम लोग buying and selling कर सकते हैं. So we don't need any desktop computer to complete our transaction, to do the shopping or to book any ticket or to transfer the funds from one bank account to another account. Har ek cheez hamare mobile ke through hoti hai, iske liye e-commerce ka ek form hai m-commerce. Some of the applications of m-commerce are mobile banking. As I told you ki hum fund transfer kar sakte hain, so we have mobile banking app. Then we have ticket booking apps, IRCTC hai, GoIBIBO hai, different apps hai hamare paas jiske through hum air tickets, hotel booking, ट्रेन टिकट्स बुक कर सकते हैं, ई बिल पेमेंट, देन वी हैव महावितरण का ऐप. पहले हम लोगों को इलेक्ट्रिसिटी बिल पे करना है तो हम लोगों को काउंटर पे जाना पड़ता था, बिलिंग डेस्क पे जाना पड़ता था, बट अभी वी हैव, उन्होंने ऑनलाइन लॉन्च किया. ऑनलाइन लॉन्च करने के बाद जैसे जैसे स्मार्टफोन का यूसेज बढ़ता गया, वैसे वैसे उन्होंने ऐप भी स्टार्ट कर दी, जिसकी वजह से हम इजिली अपना लाइट का बिल हो, टेलीफोन बिल हो, या अलग मोबाइल के प्रीपेड या पोस्टपेड बिल्स हो, हम लोग इजिली पे कर सकते हैं. ऑनलाइन ऑक्शंस होते रहते हैं, ऑनलाइन ऑक्शंस की डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट्स के थ्रू हम लोगों को लिंक्स आती हैं, जिसके थ्रू हम उस ऑक्शंस में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, या स्टॉक मार्केट में भी अगर हम लोगों को ट्रेडिंग करनी है तो वी हैव मल्टीपल एप्स जिसके थ्रू हम लोग स्टॉक मार्केट में डीलिंग भी कर सकते हैं. आपने टीवी में बहुत सारी एड्स देखी होंगी कि जस्ट विद अ सिंपल क्लिक आप किसी मोबाइल में जस्ट आपको ऐप इंस्टॉल करनी है, and then you can buy and sell shares and stock, and you can simply deal in the stock market. So sab kuch kaise ho raha hai, mobile ke through ho raha hai, that is why it is called as mobile commerce. Then next we have social commerce. Now what is social commerce? Social commerce simply means wahi karenge internet ke through,
हमारे इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स के थ्रू हम सब चीजें करेंगे, लेकिन हमारे कॉमर्स को पब्लिसिटी देने के लिए, हमारे कॉमर्स को बढ़ाने के लिए, हमारे कॉमर्स को, हमारे बिजनेस को बेसिकली प्रमोट करने के लिए व्हाट वी विल डू, वी विल यूज सोशल मीडिया. अब सोशल मीडिया मतलब हमारा अपना फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब, ट्विटर, पिंटरेस्ट, वी हैव मेनी मोर सोशल मीडिया एप्स जिसके थ्रू, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जिसके थ्रू हम हमारे बिजनेस को प्रमोट कर सकते हैं. अब आप कहोगे हम सोशल मीडिया के थ्रू बाइंग एंड सेलिंग कैसे कर सकते हैं? यस, वी कैन डू दैट ऑल्सो. ना सिर्फ हम अपने प्रोडक्ट्स को प्रमोट कर सकते हैं, बट हमारे प्रोडक्ट्स की बाइंग एंड सेलिंग भी हम इंस्टाग्राम, फेसबुक या ट्विटर के थ्रू या यूट्यूब के थ्रू भी इनफैक्ट हम लोग कर सकते हैं. लाइक आपने देखा होगा कि फॉर एग्जाम्पल वर्कआउट्स के सेशंस होते हैं जो यूट्यूब पे लोग रिकॉर्ड करके डालते हैं. Like if you want to see their videos more, so you have to buy the subscription. So वो लोग क्या कर रहे हैं, एक छोटा सा आपको ट्रायल दे रहे हैं, लेकिन if you want to go ahead with the higher plan, तो आपको उसके लिए pay करना पड़ेगा. So this is a kind of business. Likewise, Instagram पे आपने देखा होगा बहुत सारे केक स्टोर्स हैं, लोग घर पे बेकिंग करते हैं. मतलब सोशल मीडिया ने हम लोगों को एक प्लेटफॉर्म दिया है, लाइक हाउस वाइफ जो अच्छे से बेकिंग करना जानती है, जो अच्छे से कुकिंग करना जानती है, या किसी के अंदर कोई अच्छा आर्ट है तो वो अपनी प्रमोशन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे कर सकते हैं. सिंपल एग्जांपल लेंगे, आप इंस्टाग्राम पे डालिए बेकिंग के ऑप्शंस, केक्स के ऑप्शंस, जैसे हम गूगल में सर्च करते हैं वैसे इंस्टाग्राम में आप सर्च कीजिए सिर्फ केक्स, तो आपको मल्टीपल वेंडर्स, मल्टीपल सेलर्स मिल जाएंगे जो घर पे बेकिंग करते हैं और अच्छे अच्छे केक्स आपको बनाकर देते हैं. यूजुअली हम शॉप में जाते हैं तो वी गेट लिमिटेड वैरायटी, लेकिन अगर मुझे कस्टमाइज कराना है तो शॉप वाले करके देते हैं. बट ऑन द अदर हैंड वी हैव सोशल मीडिया ऑल्सो, इंस्टाग्राम, फेसबुक एप्स ऑल्सो, जहां पर लोग अपने बिजनेस को ऑलरेडी प्रमोट कर रहे हैं, तो वहां से आप बेटर प्राइसेस में अच्छे अच्छे प्रोडक्ट्स भी बाय कर सकते हो. सो सोशल मीडिया के थ्रू बिजनेस भी होता है, प्लस सोशल मीडिया के थ्रू हम हमारे बिजनेस को प्रमोट भी करते हैं. दैट इज व्हाई इट इज कॉल्ड एज सोशल कॉमर्स. सोशल कॉमर्स इज अ फॉर्म ऑफ इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स दैट इन्वॉल्व्स सोशल मीडिया, ऑनलाइन मीडिया दैट सपोर्ट्स सोशल इंटरेक्शन. सोशल इंटरेक्शन मीन्स सोशली लोग कनेक्टेड हैं, वी आर फ्रेंड्स, हम फ्रेंड्स हैं तो वी आर फेसबुक फ्रेंड्स ऑल्सो, मेरे फ्रेंड्स के फ्रेंड्स, आपके फ्रेंड्स के फ्रेंड्स, वी ऑल आर कनेक्टेड सोशली थ्रू द ऑनलाइन मीडिया, दैट इज आर सोशल मीडिया. तो सोशल मीडिया में हमारा सोशल कॉमर्स में हमारा इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स प्रोमोट होता है विद द हेल्प ऑफ सोशल मीडिया, हमारी ऑनलाइन मीडिया. It enables shoppers to get advice from the trusted individuals, find goods and services and then purchase them. Now, online media ke through, agar main kisi channel ko promote kar rahi hu, for example, my sister or my brother has a different channel, for example, cake ka example lenge, meri sister jo hai wo cakes bake karti hai, and you all know me, to mere through, aap us individual pe, mere through, I am the individual, aap mere through kisi aur vendor ke, ko, kisi aur seller ko trust kar sakte ho. देन आप गुड्स एंड सर्विसेज, अगर आपको आप उस सेलर के पास वो सारी सर्विसेज रिक्वायर्ड है, फॉर एग्जाम्पल इफ यू वॉन्ट टू बाय अ केक एंड यू नो मी एंड यू नो माई सिस्टर ऑल्सो थ्रू मी, तो आपको मेरे ऊपर एक ट्रस्ट है कि हाँ भाई मैम की सिस्टर है जो बेक करती है केक्स, तो हम लोगों को अच्छा प्रोडक्ट मिलेगा, वी कैन कस्टमाइज जैसे हम लोगों को चाहिए वैसा बनवा सकते हैं, उस हिसाब से आप गुड्स एंड सर्विसेज चूज करके परचेज कर सकते हैं. सो एक ट्रस्ट आ जाता है जब हम किसी सोशल मीडिया के थ्रू किसी बिजनेस को प्रमोट करते हैं, तो बिकॉज ऑफ सोशल इंटरेक्शन. नाउ अगर मैं आपको जानती ही नहीं हूँ तो आप मुझ पर ट्रस्ट नहीं करोगे, लेकिन अगर आप मुझे जानते हो तो आपके लिए मेरे ऊपर ट्रस्ट करना और मेरे थ्रू किसी का कोई प्रोडक्ट परचेस करने में आपको भी एक एडवाइस, एक हेल्प मिल जाती है. तो सोशल कॉमर्स हमको एक हेल्प भी प्रोवाइड करता है, सोशल एडवाइस प्रोवाइड करता है, जिसकी वजह से हम लोगों को बेटर सर्विसेज प्रोवाइड मिलती है. द सोशल नेटवर्क दैट स्प्रेड दिस एडवाइस हैव बीन फाउंड टू इंक्रीज द कस्टमर्स ट्रस्ट इन वन रिटेलर्स ओवर अनदर. नाउ जैसे जैसे हमारा नेटवर्क स्प्रेड होता जा रहा है, हमारे सोशल इंटरेक्शन बढ़ते जा रहे हैं, जैसे आप मुझे जानते हो, आपके थ्रू कोई और भी मुझे जानता है, तो क्या हो रहा है, मेरे पे और उस रिटेलर पे लोगों का ट्रस्ट बढ़ता जा रहा है. लाइक अगर आपने मुझसे, मेरी सिस्टर से कोई केक लिया एंड उसको आपको बहुत अच्छा लगा, देन आपने उसकी और प्रमोशन किया सोशल मीडिया के ऊपर, तो आप लोगों को कैसे आपकी पोस्ट देखकर किसी और को भी हमारे ऊपर ट्रस्ट आएगा. सो एक के बाद एक रिटेलर्स के ऊपर कस्टमर्स का जो ट्रस्ट है वो बढ़ता जा रहा है बिकॉज ऑफ द सोशल इंटरेक्शन. आज देखते हैं हम, हमारा हर एक चीज, लाइक वी कुक एनीथिंग वी पोस्ट इट, वी बाय एनीथिंग फ्रॉम द मार्केट हम उसको पोस्ट करते हैं, कुछ भी हो हम पोस्ट करते हैं,
बिकॉज हमारा सोशल कॉन्टेक्ट स्ट्रॉन्ग है, सोशल इंटरेक्शन अच्छा है. लाइक मैंने अगर कोई केक का फोटो डाल दिया तो अगर वो बहुत अच्छा होगा तो लोग मुझसे पूछेंगे ना कि कहाँ से खरीदा, तो मैं क्या कर रही हूँ, किसी और रिटेलर को प्रमोट कर रही हूँ. सो सोशल इंटरेक्शन की वजह से, सोशल कॉमर्स की वजह से हमारे बिजनेस को और ग्रोथ मिलती है. सोशल कॉमर्स इज द यूज ऑफ नेटवर्किंग वेबसाइट सच एज फेसबुक. क्या यूज करते हो आप? फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर एज अ व्हीकल टू प्रमोट एंड सेल द प्रोडक्ट्स. नाउ मेरे प्रोडक्ट को आप जानते कैसे हैं? थ्रू इंस्टाग्राम. मेरे प्रोडक्ट को आप जानते कैसे हैं? थ्रू फेसबुक. सो दीज वेबसाइट्स आर द व्हीकल फॉर मी टू प्रमोट एंड सेल द प्रोडक्ट. मेरे केक को आप कैसे जानते हो? मेरे केक को आप जानते हो इंस्टाग्राम के पोस्ट के थ्रू. इंस्टाग्राम क्या है? सोशल मीडिया ऐप है. तो ये सोशल मीडिया एप्स को एज अ व्हीकल, एज अ सोर्स हम यूज करते हैं जिसके थ्रू हम हमारे प्रोडक्ट्स को प्रमोट भी करते हैं और सेल भी करते हैं. द सक्सेस ऑफ द सोशल कॉमर्स कैंपेन इज मेजर्ड बाय द डिग्री टू विच कंज्यूमर्स इंटरैक्ट विद द कंपनीज मार्केटिंग थ्रू रीट्वीट्स, लाइक्स एंड शेयर. नाउ ये कितना, किस हद तक सक्सेसफुल है, उसको किस तरह से मेजर करना है? उसको मेजर करने का एक ही तरीका है, हमारे कस्टमर्स. लाइक अगर मैं कहूँ कि मेरा इंस्टाग्राम पे एक चैनल है तो मेरा चैनल या मैं कितनी फेमस हूँ, मेरा बिजनेस कितना सक्सेसफुल है, वो कैसे मेजर करोगे? विद द हेल्प ऑफ फॉलोअर्स, विद द हेल्प ऑफ कमेंट्स ऑन माई प्रोडक्ट्स. तो ये एक तरीका है जिसके थ्रू हमारे बिजनेस की सक्सेस भी बताई जा सकती है. इफ यू टेक अनदर एग्जाम्पल, मेरा यूट्यूब का चैनल है. यूट्यूब का चैनल में कितने सब्सक्राइबर्स हैं उससे पता चलता है कि मैं कितनी फेमस हूँ या मैं कितनी यूजफुल इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रही हूँ. अगर मेरा चैनल यूजफुल नहीं होगा तो क्या आप मुझे सब्सक्राइब करोगे? कुछ लोग सब्सक्राइब करके भी अनसब्सक्राइब कर देंगे, या कुछ लोग कमेंट्स पास करते हैं दैट दिस चैनल इज यूजलेस. सो अगर मेरा बिजनेस, मेरा प्रोडक्ट अच्छा होगा तो आप लोग रीट्वीट, लाइक, शेयर करोगे, अगर नहीं अच्छा होगा तो आप लोग नहीं करोगे. सो मेरे प्रोडक्ट की, मेरे बिजनेस की किस हद तक सक्सेस है उसको जानने के लिए हमारे पास सोशल मीडिया के अलग अलग टूल्स हैं, जिसमें हमने देखा कि हम प्रोडक्ट के ऊपर कमेंट्स कर सकते हैं, ट्वीट्स कर सकते हैं, प्रोडक्ट्स को लाइक कर सकते हैं विद, एंड वी कैन शेयर दोज प्रोडक्ट्स विद आर फ्रेंड्स एंड फैमिली ताकि वो लोग भी उसका फायदा उठा सकें. सो दीज आर द टू फॉर्म्स ऑफ ई कॉमर्स जिसमें हमने देखा मोबाइल कॉमर्स एंड सोशल कॉमर्स. मोबाइल कॉमर्स में हमने देखा कि मोबाइल फोन को यूज करके हम लोग सारी ट्रांजेक्शन्स कर सकते हैं. एंड सोशल कॉमर्स मीन बाइंग एंड सेलिंग ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज हम करते हैं, लेकिन सोशल मीडिया को अपना एक मेन बेस बना के चलते हैं जहाँ पर हम हमारे प्रोडक्ट्स की पब्लिसिटी करते हैं और उनको वहीं से बाय और सेल भी कर सकते हैं. Then next we have e-commerce technologies. Now e-commerce technologies मतलब e-commerce में क्या क्या cover होता है, जिसमें सबसे पहले आता है mobile commerce. अभी अभी हमने देखा mobile commerce is a part of e-commerce technologies जिसके through हम mobile phone use करके multiple goods and services को अलग अलग transactions कर सकते हैं, अलग अलग platforms पे काम कर सकते हैं. जैसे हमने कहा mobile commerce मतलब सिर्फ shopping होगा क्या? नहीं, ticket book करनी है, then stock exchange में deal करना है, शॉपिंग करनी है, सब कुछ हम लोग कर सकते हैं. सो मोबाइल कॉमर्स इज वन ऑफ द ई कॉमर्स टेक्नोलॉजी. देन नेक्स्ट वी हैव इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर. नाउ इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर मींस इलेक्ट्रॉनिकली फंड ट्रांसफर कर सकते हो. अभी अभी हमने कहा मोबाइल के थ्रू हम फंड ट्रांसफर करते हैं, वैसे ही ई कॉमर्स टेक्नोलॉजीज में आता है इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर. एक बैंक अकाउंट से दूसरे बैंक अकाउंट में आप इजिली फंड ट्रांसफर कर सकते हो. दैट इज ऑल्सो अ पार्ट ऑफ ई कॉमर्स टेक्नोलॉजी. Then next we have supply chain management. Supply chain management, basically supply chain management means management of supply of goods. Like जहाँ पे जिस चीज की जरूरत है, फिर चाहे मुझे product बनाने में किसी चीज की जरूरत है या market में किसी finished product की जरूरत है. Like product को बनाने से लेके product को deliver, final consumption तक पूरी goods और services को किस तरह से supply करना है, उसके लिए वी हैव सप्लाई चेन मैनेजमेंट जो देखता है कि अगर मुझे कोई प्रोडक्ट बनाना है तो उसमें मुझे रॉ मटेरियल सप्लाई करना है, वर्क इन प्रोग्रेस मतलब किस तरह से काम चल रहा है उस काम को ऑब्जर्व करता रहेगा, ताकि कभी भी अगर ऐसा ना हो कि काम अटक जाए बिकॉज गुड्स का सप्लाई नहीं हो रहा है. तो बेसिकली ये क्या कर रहा है, हमारे किसी भी प्रोडक्शन के फंक्शन में अगर किसी चीज की जरूरत है तो हर एक स्टेज पे वो देख रहा है कि कहाँ पर किस चीज की जरूरत है और इस चीज को वहां पर सप्लाई करता है. सो बेसिकली प्रोडक्ट को बनने से लेकर प्रोडक्ट की कंजम्पशन तक पूरे मैनेजमेंट, पूरा सब कुछ देखने के लिए वी हैव सप्लाई चेन मैनेजमेंट. एंड ई कॉमर्स में उसके लिए भी जगह है, ई कॉमर्स में उसके लिए भी सॉफ्टवेयर्स हैं
जो हर एक स्टेज पर हर एक चीज को ऑब्जर्व करते रहते हैं एंड देन वो प्रॉपरली जिस चीज की जिस जगह पे जरूरत है वहां पर उसको सप्लाई किया जाता है. सो दिस इज सप्लाई चेन मैनेजमेंट एंड दैट इज ऑल्सो अ पार्ट ऑफ ई कॉमर्स बिकॉज वी हैव मल्टीपल सॉफ्टवेयर नाउअडेज जिसके हेल्प से हम इजिली सब चीजों को बहुत अच्छे से मैनेज कर सकते हैं. इसको और आगे हम समझेंगे. देन नेक्स्ट वी हैव इंटरनेट मार्केटिंग. इंटरनेट मार्केटिंग मीन्स इंटरनेट के थ्रू आप मार्केटिंग कर रहे हो. मार्केटिंग मीन्स अपने प्रोडक्ट्स को प्रमोट कर रहे हो. अभी अभी हमने देखा सोशल मीडिया के थ्रू हम हमारे प्रोडक्ट्स को प्रमोट कर रहे हैं. तो इट वी आर यूजिंग इंटरनेट फॉर मार्केट फॉर द मार्केटिंग ऑफ आर बिजनेस फॉर द मार्केटिंग ऑफ आर प्रोडक्ट्स. देन नेक्स्ट वी हैव ऑनलाइन ट्रांजेक्शन प्रोसेसिंग. अब इतनी देर से हम बात कर रहे हैं इलेक्ट्रॉनिकली सब चीजें हो रही हैं तो हमारी हर ट्रांजेक्शन ऑनलाइन प्रोसेस हो रही है. सो ऑनलाइन ट्रांजेक्शन प्रोसेसिंग इज वन ऑफ द टेक्नोलॉजीज ऑफ ई कॉमर्स जिसमें हम जो भी चीज करेंगे वो सब ऑनलाइन ही प्रोसेस होगी. देन नेक्स्ट वी हैव इलेक्ट्रॉनिक डेटा इंटरचेंज. दिस इज अ ब्रॉडर कंसेप्ट विच वी आर गोइंग टू लर्न आफ्टर दिस बट इन शॉर्ट इफ आई से व्हाट इज इलेक्ट्रॉनिक डेटा इंटरचेंज. सो इट सिंपली मीन्स इलेक्ट्रॉनिकली हमारा डेटा ट्रांसफर होगा. हमारा मीन्स किसका. जब दो बिजनेसेस आपस में डील करते हैं तो वो रेगुलर बेसिस पे बहुत सारा डेटा ट्रांसफर करते हैं. लाइक एक बायर को कुछ परचेस करना है, एक रिटेलर को कुछ परचेस करना है फ्रॉम द मैन्युफैक्चरर, या मैन्युफैक्चरर को कुछ सेल करना है टू द रिटेलर, तो बहुत सारा डेटा वो डे बाय डे. फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कहूँ डीमार्ट इज अ रिटेलर फॉर अस, वी आर द कंज्यूमर्स, वो हमारे लिए एक रिटेलर है. लेकिन वो मैन्युफैक्चरर से रेगुलर बेसिस पे कितनी ट्रांजेक्शन करता होगा. तो वो ट्रांजेक्शन्स का, अब मुझे सोप चाहिए तो सोप लेके लेटर लेके जाएगा नहीं कोई बंदा, जाके मैन्युफैक्चरर को देगा नहीं. व्हाट वी विल डू, वी विल ट्रांसफर द इलेक्ट्रॉनिक डेटा. लाइक मुझे ये मैं ऑर्डर प्लेस करूंगी कैसे, इलेक्ट्रॉनिकली. हम फाइनल कंज्यूमर्स भी इलेक्ट्रॉनिकली ऑर्डर्स प्लेस कर रहे हैं. सो बेसिकली व्हाट वी आर डूइंग, वी आर ट्रांसफरिंग आवर डेटा इलेक्ट्रॉनिकली फ्रॉम वन कंप्यूटर टू अनदर कंप्यूटर. So this is basically electronic data interchange. The next we have inventory management system. Now जिस तरह से supply हो रहा है products का, जैसे हमने देखा supply chain management जिसमें products की supply कहीं पर भी कम नहीं होनी चाहिए उस पर ध्यान दिया जाता है, वैसे ही inventory management system भी है. Inventory management system में क्या है, we have software, we have hardware जिसके help से हम हमारे inventories को control कर सकते हैं. Like अगर मैं डीमार्ट का example लूँ तो मैंने डीमार्ट में के shelf में 20 Dettol soaps पड़े थे जिसमें से 15 मैंने उठा लिए. जब मैं बिलिंग काउंटर पे जाऊंगी तो जब उनका स्टॉक अपडेट होगा 20 में से 15 माइनस होके 5 स्टॉक दिखाएगा. तो दिस इज नथिंग बट इन्वेंटरी मैनेजमेंट. नाउ द स्टाफ विल बी अवेयर कि हमारे पास 5 ही स्टॉक पड़ा है तो वी नीड टू ऑर्डर सम मोर. तो ये क्या कर रहे हैं, खत्म होने से पहले ही अपने इन्वेंटरी को मैनेज करके रख रहे हैं, अपने स्टॉक को मैनेज करके रख रहे हैं. तो That is also a part of e-commerce technologies because e-commerce ने ऐसे बहुत सारे softwares और hardwares को opportunity दी है, software companies को opportunity दी है जिसके help से वो लोग इतने अच्छे अच्छे softwares बना रहे हैं जिसके वजह से हमारा business भी efficiently हो पा रहा है. Then next we have automated data collection system. Now automated data collection system means automatically आपका data collect करेगा. Example same DMart. डीमार्ट में मैंने प्रोडक्ट खरीदा, हर प्रोडक्ट के ऊपर बारकोड होता है. बारकोड स्कैनर क्या करता है, स्कैनर को जस्ट आपको उसके ऊपर मूव करना है और उसका सारा डेटा, प्रोडक्ट का सारा डेटा ऑटोमेटिकली सिस्टम में ट्रांसफर हो जाता है. सो दिस इज नथिंग बट एक सॉफ्टवेयर है, एक हार्डवेयर है जो काम कर रहा है जिसके हेल्प से आपका सारा डेटा ऑटोमेटिकली ट्रांसफर हो रहा है फ्रॉम द मैनुअल प्रोडक्ट टू द इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम. लाइक दूसरा एग्जाम्पल मैं लूँ, आजकल आप लोगों ने देखा होगा बहुत सारे कॉलेजेस में स्कूल्स में ऑटोमेटिक बायोमेट्रिक अटेंडेंस का सिस्टम लॉन्च हुआ है. यू जस्ट हैव टू एंटर, यू जस्ट हैव टू गिव योर थम इम्प्रेशन दे दिया, मेरा अटेंडेंस ऑटोमेटिकली हो गया. क्या हुआ, मैं फिजिकली प्रेजेंट हूँ, उसका ऑटोमेटिकली डेटा ट्रांसफर हो गया थ्रू दैट स्कैनर, थ्रू दैट डिवाइस इन टू द सिस्टम. तो दिस इज कॉल्ड एज ऑटोमेटिक डेटा कलेक्शन सिस्टम. सो ये सब टेक्नोलॉजीज हैं जो ई कॉमर्स की वजह से डे बाय डे ग्रो होती जा रही हैं. दैट इज व्हाई दीज टेक्नोलॉजीज आर कॉल्ड एज ई कॉमर्स टेक्नोलॉजीज. नाउ अगेन आई वुड से दीज क्वेश्चंस विल बी आस्क्ड इन योर डबल आंसर और इन ट्रिपल आंसर, जहां पर आप लोगों को मल्टीपल ऑप्शंस दिए जाएंगे जहां पर आपको करेक्ट आंसर सेलेक्ट करना है. सो फ्रॉम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू यू हैव टू रिमेम्बर ऑल दीज टेक्नोलॉजीज
considering that these all are the e-commerce technologies. Now, coming to next, as I told you, we are going to learn about EDI. EDI stands for Electronic Data Interchange. Electronic means electronically kuch to move hoga. Interchange means transfer hoga. Kya transfer hoga? Data transfer hoga. So EDI basically means electronic data transfer, जहां पर आपका data transfer होगा electronically. अब किसका data transfer होगा? मैं और आप जो transaction करते हैं वो regular नहीं होती है. मतलब कभी कभार हमने transaction कर लिया. आप बोलोगे मैम मैंने आपको mail send कर लिया, आपने मुझे mail send कर लिया, हम लोगों ने electronically data transfer किया. You can say that, but EDI basically use कहाँ पर होता है? EDI के लिए special softwares होते हैं. Special softwares में special तरीके से data भेजा जाता है. तो बेसिकली EDI हम नॉर्मल लोग नहीं, बट जो बड़े बड़े बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं, जो दो बड़े बिजनेसमैन आपस में डील करते हैं, जो जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया, डीमार्ट अपने मैन्युफैक्चरर के साथ मैन्युअली नहीं ट्रांसमिशन करता होगा, फोन पे ऑर्डर प्लेस नहीं करता होगा, इलेक्ट्रॉनिकली कंप्यूटर के थ्रू ऑर्डर प्लेस करता होगा. सो वो क्या कर रहा है? अपना डेटा ट्रांसफर कर रहा है. डीमार्ट इज प्लेसिंग द ऑर्डर, परचेस ऑर्डर बना के बोला कि मुझे ये परचेस करना है, एंड लाइकवाइज जो सेलर है उसने अपना बिल बना के कंप्यूटर में डाल दिया. सो इलेक्ट्रॉनिक डेटा इंटरचेंज के वजह से हम लोगों का काफी सारा टाइम सेव होता है, पेपर वर्क बचता है, वी डोंट नीड टू हायर पीपल जो हमारे स्टॉक को बार बार जाके ऑर्डर करता रहे और डिलीवरीज कलेक्ट करता रहे. इलेक्ट्रॉनिकली सब डेटा ट्रांसफर हो रहा है, सामने वाला मुझे डिलीवरी भेजेगा, आई जस्ट हैव टू कलेक्ट इट. सो ईडीआई बेसिकली दो ट्रेडिंग पार्टनर्स यूज करते हैं. बिजनेस एंटिटीज कंडक्टिंग बिजनेस इलेक्ट्रॉनिकली आर कॉल्ड एज ट्रेडिंग पार्टनर्स. नाउ ट्रेडिंग पार्टनर्स मतलब कौन? जो दो बिजनेस एंटिटीज आपस में बिजनेस कंडक्ट कर रहे हैं तो उनको क्या कहेंगे हम? ट्रेडिंग पार्टनर्स. ट्रेड कर रहे हैं ना भाई, वो तो वो ट्रेडिंग पार्टनर्स कहलाएंगे. EDI इज इलेक्ट्रॉनिक इंटरचेंज ऑफ बिजनेस इंफॉर्मेशन इन अ स्टैंडर्डाइज्ड फॉर्मेट. एक स्टैंडर्डाइज्ड फॉर्मेट होता है, जैसे मैंने आपको क्या कहा, एक स्पेशल सॉफ्टवेयर होता है जिसके हेल्प से हमारा डेटा ट्रांसफर होता है, तो उसका एक प्रॉपर स्टैंडर्ड फॉर्मेट है. मैं मेरी मर्जी से डेटा सेंड करना चाहूंगी तो चलेगा क्या? नहीं, जो उसका फॉर्मेट है उसके हिसाब से ही मुझे डेटा ट्रांसफर करना है. अ प्रोसेस विच अलाउज वन कंपनी टू सेंड इन्फॉर्मेशन टू अनदर कंपनी इलेक्ट्रॉनिकली रेदर देन ऑन पेपर. नाउ यहाँ पर हम इलेक्ट्रॉनिकली डेटा ट्रांसफर कर रहे हैं बट नॉट ऑन पेपर. देन नेक्स्ट वी हैव मेनी बिजनेस डॉक्यूमेंट्स कैन बी एक्सचेंज्ड यूजिंग ईडीआई. अब जैसे मैंने आपको कहा कि मैंने मुझे कुछ परचेस करना है, तो मैं परचेस ऑर्डर बनाऊंगी कि मुझे ये परचेस करना है, और सामने वाला मेरे नाम पे जब गुड्स डिलीवर करेगा तो मेरे नाम पे इनवॉइस बनाएगा. तो क्या हो रहा है यहाँ पर बेसिकली, अगर मैं अपनी नॉर्मल छोटी सी ट्रांजैक्शन की भी बात करूँ, लाइक फ्लिपकार्ट से मुझे एक मोबाइल परचेस करना है, तो मैं क्या कर रही हूँ? मैं परचेस ऑर्डर प्लेस कर रही हूँ. मेरा परचेस ऑर्डर सिस्टम में जा रहा है, फिर जब वो लोग मुझे प्रोडक्ट डिलीवर कर रहे हैं तो वो उसके साथ मेरा इनवॉइस भेज रहे हैं. तो यहाँ पर क्या हो रहा है, परचेस ऑर्डर एक डॉक्यूमेंट है जो मैं फिजिकली कंपनी में जाकर सबमिट नहीं कर रही हूँ, इलेक्ट्रॉनिकली ट्रांसफर कर रही हूँ. वैसे ही इनवॉइस भी एक डॉक्यूमेंट है जो मुझे घर पे देने नहीं आएंगे, वो लोग मेरे मेल अकाउंट में या मेरी आईडी में भेज देते हैं. जैसे ही मेरा प्रोडक्ट वहां से डिलीवर हो जाता है और मुझे उसका इनवॉइस भी मिल जाता है, मतलब मेरे को पेपर संभाल के रखने की जरूरत नहीं है, मैं वो इनवॉइस को अपने मेल आईडी में भी सेव करके रख सकती हूँ. सो वैसे ही बिजनेसेस भी बहुत सारी ऐसी ट्रांजेक्शन करते हैं जिनके पेपर्स उनको ट्रांसफर करने पड़ते हैं, तो वो पेपर्स वो लोग मैन्युअली ना ट्रांसफर करते हुए इलेक्ट्रॉनिकली ट्रांसफर करते हैं. बेसिकली ईडीआई में जो मोस्ट कॉमन दो डॉक्यूमेंट्स यूज किए जाते हैं, दे आर परचेस ऑर्डर एंड इनवॉइस. जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया, इफ आई वांट टू परचेस समथिंग आई विल रेज अ परचेस ऑर्डर, सामने वाले को भेजूंगी, इलेक्ट्रॉनिकली भेजूंगी, और सामने वाला मुझे उन प्रोडक्ट्स के साथ साथ मुझे उसका इनवॉइस भी भेजेगा. सो दीज आर द टू मोस्ट कॉमन ईडीआई डॉक्यूमेंट्स जो ईडीआई These are the most common documents जो EDI के through exchange किए जाते हैं between two trading partners. Now it is computer to computer interchange of strictly formatted documents via telecommunication. क्या हो रहा है? Computer to computer data transfer हो रहा है, and it has a standard format. अभी हमने यहाँ पर देखा कि एक standard format है, क्योंकि हम लोग एक software के through काम कर रहे हैं. अब जैसे मैं ऑर्डर प्लेस कर रही हूँ, तो ऑर्डर प्लेस करने के बाद वो मुझसे मेरी एड्रेस, मेरा नाम, मेरा कॉन्टैक्ट नंबर सब मांगता है. अगर मेरे को ऑप्शन दे दिया आप अपना डेटा भेजो, तो हो सकता है कभी मैं अपना कोई डेटा, फोन नंबर भेजना भूल जाऊँ, या मैंने पूरा एड्रेस लिख दिया लेकिन मैं पीछे उल्लासनगर लिखना भूल गई, तो बंदा क्या पूरा शहर मुझे ढूंढता रहेगा? नहीं. तो दैट उसकी वजह से क्या होता है, इनकम्प्लीट इन्फॉर्मेशन जाती है. इसके वजह से वी हैव अ स्ट्रिक्टली फॉर्मेटेड फॉर्मेट.
strict format जिसके through हम हमारे documents transfer करते हैं either via telecommunication, that is telecommunication हमारा और कुछ नहीं but communication का source, that is our internet, और physically transported on electronic storage media या electronically storage devices के through हम हमारा data transfer करते हैं. Means basically EDI क्या कर रहा है, आपके paper work को निकाल दे रहा है. So EDI is electronic data interchange जो electronically सब काम करेगा rather than on the paper. मैं एक छोटा सा एग्जांपल दिया हुआ है जिसके हेल्प से हम लोग देख सकते हैं कि जब ईडीआई था ईडीआई है तो हम किस तरह से ऑर्डर्स को प्रोसेस करते हैं और जब ईडीआई नहीं था तो हम लोग किस तरह से डील करते थे ऑर्डर्स के साथ या डॉक्यूमेंट्स के साथ. नाउ यहां पर देखो वी हैव द एग्जांपल ऑर्डर प्रोसेसिंग विदाउट ईडीआई. ऑर्डर प्रोसेसिंग विदाउट ईडीआई मतलब जब ईडीआई नहीं था हमारे पास, बायर जनरेट्स द परचेस ऑर्डर, ये बायर है, इस बायर को इस सेलर से कुछ परचेस करना है तो वो फोन करके ऑर्डर प्लेस नहीं करेगा, एक रिटन डॉक्यूमेंट भेजेगा. बायर जनरेट्स द परचेस ऑर्डर निकालेगा, उसका प्रिंट आउट निकालेगा, या तो उसको सेंड करेगा या तो फैक्स मशीन के थ्रू उसको सेंड करेगा, देन सप्लायर जो है वो फैक्स मशीन के थ्रू या फिजिकल कॉपी के थ्रू उसके पास ऑर्डर पहुंचेगा. ऑर्डर पहुंचने के बाद वो अपने सिस्टम में उसकी एंट्री करेगा. एंट्री करने के बाद बोलेगा हाँ भाई मुझे ये प्रोडक्ट सेल करने है. अब सेल करने है तो मुझे इनवॉइस भी बनाना पड़ेगा. सो सप्लायर एंटर द इनवॉइस into their system. जैसे ही इनवॉइस की डिटेल्स जैसे ही सप्लायर प्रोडक्ट्स के साथ रेडी हो जाता है वैसे ही वो इनवॉइस क्रिएट करता है, फिर इनवॉइस को सेंड करता है आइदर थ्रू पोस्ट या तो फैक्स मशीन के थ्रू, देन यहाँ पर वो ऑर्डर पहुंचता है. फिर बायर क्या करता है, उस ऑर्डर को देखते हुए चेक करता है कि मैंने जो जो ऑर्डर प्लेस किया था वो आया है बराबर, देन फिर वो परचेज की एंट्री करता है. मतलब पहले उसने परचेज ऑर्डर बनाया, वो भेजा, परचेज ऑर्डर बनाने के बाद उसके पास गुड्स पहुंचे, गुड्स के साथ इनवॉइस पहुंचा, फिर उसको इनवॉइस की एंट्री करनी है. मतलब दो दो तीन तीन बार एक ऑर्डर की एंट्रीज करनी पड़ती थी जिसकी वजह से काम बढ़ जाता था और एरर्स होने के चांसेस भी होते थे बिकॉज वी आर द ह्यूमन बींग्स, कभी कभी इंसान से गलती हो जाती है तो एरर्स भी होते थे. लेकिन अब वी हैव ऑर्डर प्रोसेसिंग विद ईडीआई. नाउ वी हैव अ स्पेशलाइज्ड सॉफ्टवेयर. मुझे कुछ परचेस करना है, मैं परचेस ऑर्डर ईडीआई के थ्रू सेंड करूंगी, सामने वाले के पास भी ईडीआई है. EDI is basically a software जिसके थ्रू हमारा डेटा ट्रांसफर होगा. सो यहाँ पर मेरा मैं परचेस ऑर्डर जनरेट कर रही हूँ. परचेस ऑर्डर जैसे ही मैंने जनरेट किया, सेंड किया, सामने वाले के पास पहुंचा, सामने वाला इनवॉइस बनाएगा और मुझे भेज देगा. मतलब मुझे बार बार एक ही चीज की एंट्री करने की जरूरत नहीं है और ना ही इसमें कोई पेपर वर्क इन्वॉल्व है, जिसकी वजह से मेरा बहुत सारा काम और बहुत सारा कॉस्ट सेव होता है. आई डोंट नीड टू हायर सो मेनी पीपल, आई डोंट नीड टू वरी अबाउट द एरर्स जो हमारे ह्यूमन बींग से होते रहते हैं. उनके लिए भी कुछ टेंशन लेने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपने जो ऑर्डर प्लेस किया उसी का इनवॉइस आपको मिल रहा है. बार बार आप लोगों को उसको यू जस्ट हैव टू चेक इट कि आपको जो प्रोडक्ट्स आपने ऑर्डर किए थे वो प्रॉपरली डिलीवर हुए हैं या नहीं, ताकि उसकी बार बार एंट्री करने का काम हम लोगों को करना नहीं है बिकॉज वो सब ईडीआई हैंडल कर रहा है. सो ऑर्डर प्रोसेसिंग विदाउट ईडीआई used to take a lot of time, used to cost too much, क्योंकि हम लोगों को बहुत सारी पेपर वर्क करना पड़ता था, पोस्ट के थ्रू सेंड करना है या फैक्स के थ्रू सेंड करना है तो बहुत सारा कॉस्ट लगता था, एरर्स भी होते थे. लेकिन ऑर्डर प्रोसेसिंग विथ ईडीआई में ना कोई एरर होता है, ना कोई कॉस्ट लगता है और टाइम भी सेव होता है. सो दिस वॉज अ स्मॉल एग्जाम्पल ऑन ऑर्डर प्रोसेसिंग विद एंड विदाउट ईडीआई. Then next we have a difference between traditional commerce and e-commerce. So basically this is the last topic of this e-commerce topic. So traditional commerce और e-commerce में difference क्या है. Now traditional commerce means हमारा normal commerce जो हम लोग market में जाके buy and sell करते हैं उसको हम traditional commerce बोलते हैं. लेकिन when we talk about e-commerce तो e-commerce means सब कुछ electronically हो रहा है. सबसे बड़ा डिफरेंस तो यही है कि यहाँ पर हम लोगों को मैनुअल मार्केट, फिजिकल मार्केट अवेलेबल है, यहाँ पर हम लोगों को वर्चुअल मार्केट अवेलेबल है. फिजिकल मार्केट में आपको जाके चीज खरीदनी पड़ेगी, इलेक्ट्रॉनिक मार्केट में वर्चुअल मार्केट में आपको जाने की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ ऑर्डर प्लेस करना है यूजिंग योर इलेक्ट्रॉनिक मीडियम. ट्रेडिशनल कॉमर्स फोकसेस ऑन द एक्सचेंज ऑफ प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज थ्रू पर्सनल इंटरेक्शन, सो इट इज मैनुअल. ट्रेडिशनल कॉमर्स मैनुअल है क्योंकि हम लोगों को पर्सनली उस प्लेस पे विजिट करना पड़ेगा. फिर मैं बायर हूँ या सेलर हूँ, आई हैव टू विजिट दैट प्लेस क्योंकि मुझे अपनी ट्रांजेक्शन को पूरा करना है. लेकिन व्हेन वी टॉक अबाउट ई कॉमर्स, यहाँ पर सारी ट्रेडिंग एक्टिविटीज इंटरनेट के हेल्प से हो रही है, सो इट इज ऑटोमेटिक. नेक्स्ट इज ट्रेडिशनल कॉमर्स इज लिमिटेड टू बिजनेस आवर्स एंड मोस्टली ड्यूरिंग द डे. ट्रेडिशनल कॉमर्स के ज्योग्राफिकल लिमिटेशन है, जगह की लिमिटेशन है,
उसके साथ साथ टाइम की लिमिटेशन भी है. लाइक ट्रेडिशनल कॉमर्स पूरा दिन पूरी रात नहीं चालू रह सकता, मार्केट के हिसाब से उनको चलना पड़ता है कि मार्केट के वर्किंग आवर्स अगर सुबह 9 बजे से लेकर शाम को 9 बजे तक है, सब आजू बाजू वाली दुकानें 9 बजे खुलती हैं और 9 बजे बंद हो जाती है, तो मुझे भी उसी तरह से डील करना है. तो ट्रेडिशनल कॉमर्स के बिजनेस की वर्किंग आवर्स की भी लिमिटेशन होती है, लेकिन ई कॉमर्स इज 24/7. इट कैन बी डन एनी टाइम, डे हो नाइट हो, आप ट्रांजेक्शन कर सकते हो. एज फार एज द कंज्यूमर इंटरक्शन आर कंसर्न, ट्रेडिशनल कॉमर्स प्रोवाइड्स फेस टू फेस इंटरक्शन. ट्रेडिशनल कॉमर्स में क्या होता है, आप बायर हो, आप जा रहे हो मार्केट में, सामने वाला सेलर है, यू आर डूइंग अ फेस टू फेस इंटरक्शन विद द सेलर. सो यहाँ पर ट्रेडिशनल कॉमर्स आपको फेस टू फेस इंटरक्शन प्रोवाइड करता है, बट इन ई कॉमर्स वी हैव फेस टू स्क्रीन इंटरक्शन. फेस टू स्क्रीन इंटरक्शन मतलब आप किसको फेस कर रहे हो, स्क्रीन को. क्या सामने सेलर, सैमसंग का मोबाइल मैं फ्लिपकार्ट से परचेस कर रही हूँ, तो सैमसंग का सेलर बैठा है क्या सामने? नहीं, मैं तो सिर्फ अपनी स्क्रीन को फेस कर रही हूँ ना. I just have to place the order looking at my screen. So this is called as screen-to-face interaction. Then traditional commerce is limited to a particular geographical area. Traditional commerce की एक limitation है, जैसे हमने कहा time की limitation है, वैसे ही geographical area की limitation है. एक market की एक हद होती है. जैसे we have उल्लासनगर में camp number 4 में market है, camp number 5 में market है, camp number 2 में market है. तो हर एक market की geographical limitation है. ऐसा कोई market नहीं है जो 5 नंबर से शुरू होता है और 2 नंबर में जाके खत्म होता है, नहीं. तो मार्केट की ज्योग्राफिकल लोकेशन की एक लिमिटेशन होती है ट्रेडिशनल कॉमर्स में, बट व्हेन इट कम्स टू ई कॉमर्स वी हैव नो फिजिकल लिमिटेशन, बिकॉज़ नो वी डोंट हैव एनी फिजिकल मार्केट. हमारे पास कौन सा मार्केट अवेलेबल है? इलेक्ट्रॉनिक मार्केट अवेलेबल है जो कि हमारे मोबाइल में है. हमारा मोबाइल उसे आपको सपोर्ट करता है, दैट मींस वी हैव नो लिमिटेशन. नेक्स्ट आता है मोड्स ऑफ पेमेंट. इन ट्रेडिशनल कॉमर्स इंक्लूड्स कैश, चेक एंड क्रेडिट कार्ड. अब ट्रेडिशनल कॉमर्स में पहले हम सिर्फ कैश में डील करते थे या चेक्स के थ्रू डील करते थे, बट आजकल टेक्नोलॉजी एडवांस होने की वजह से वी कैन यूज आर क्रेडिट कार्ड्स एंड डेबिट कार्ड्स. लाइकवाइज ई कॉमर्स में भी हमारे पास बहुत सारे मोड्स ऑफ पेमेंट्स अवेलेबल हैं, लाइक बैंक ट्रांसफर, क्रेडिट कार्ड्स, ई वॉलेट्स, मोबाइल पेमेंट्स एंड मेनी मोर. ये सब हम पढ़ चुके हैं पहले कि हम ई कॉमर्स में कौन से मोड्स के थ्रू पेमेंट्स कर सकते हैं. देन नेक्स्ट वी हैव डिलीवरी. गुड्स की डिलीवरी का इशू है. गुड्स एंड डिलीवरी ऑफ सर्विसेज इज इंस्टेंट विद द ट्रेडिशनल कॉमर्स. अब मैं मार्केट जा रही हूँ, मैं प्रोडक्ट खरीदने जा रही हूँ, क्या करूंगी? पैसे दूंगी, प्रोडक्ट लेके आ जाऊंगी, इंस्टेंटली मुझे प्रोडक्ट मिल रहा है. लेकिन ई कॉमर्स में इट मे टेक सम टाइम, बिकॉज हम प्रोडक्ट ऑर्डर करते हैं, ऑर्डर प्रोसेस होता है, प्रोसेस होने के बाद हमको डिलीवरी मिलती है. द नेक्स्ट, ट्रेडिशनल कॉमर्स स्कोप इज लोकल, बट इन ई कॉमर्स द स्कोप इज ग्लोबल. यस ऑफकोर्स, ये लोकल मार्केट है हमारा ट्रेडिशनल मार्केट, जिसका स्कोप लोकल है. अगर मैं कहूँ कि 4 नंबर या 2 नंबर या उल्लासनगर के मार्केट से कौन शॉपिंग करेगा? प्रेफरेबली आप कहोगे उल्लासनगर के लोग या कल्याण के लोग या अंबरनाथ या बदलापुर के लोग. बॉम्बे के लोग यहाँ पर आएंगे क्या? नहीं. सो हमारा जो स्कोप है मार्केट का वो लोकल है. लेकिन अगर मैं ई कॉमर्स की बात करूँ तो हम ई कॉमर्स की वेबसाइट्स के थ्रू मैं कोई गाँव से भी परचेसिंग कर सकता है, कोई शहर से भी परचेस कर सकता है, कोई इंटरनेशनल लेवल पे भी परचेसिंग कर सकता है. So e-commerce का जो स्कोप है वो ग्लोबल है. दिस वॉज द डिफरेंस बिटवीन इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स एंड ट्रेडिशनल कॉमर्स. सो वी आर डन फॉर द डे. फर्दर वी विल कंटिन्यू इन द नेक्स्ट लेक्चर द सेकेंड पार्ट ऑफ दिस चैप्टर, दैट इज ई गवर्नेंस. दैट इज अ न्यू, जो अब तक हमने पढ़ा ई कॉमर्स के बारे में वो प्रीवियस सिलेबस के हिसाब से इट वॉज ऑलरेडी देयर. सम पॉइंट्स हैव बीन इंट्रोड्यूस्ड न्यू, बट जो ई गवर्नेंस हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो कम्प्लीटली न्यू इन्वेंट किया गया है, इंट्रोड्यूस किया गया है इस चैप्टर में हमारे 12th स्टैंडर्ड के सिलेबस में. सो इट वुड बी इंटरेस्टिंग टू लर्न दिस टॉपिक. सो ई गवर्नेंस टॉपिक वी विल बी कवरिंग इन द नेक्स्ट सेशंस. तब तक कीप रीडिंग एंड स्टे सेफ.